तो अभी यहाँ पे कान छेड़े जा रहे हैं। उसके बोला ना ऊपर ऊपर को छेड़ना करके। पानी पी लो थोड़ा गायत्री का कान यजुर्वेद स्वाहा ओम सामवेद स्वाहा अथर्ववेदाय नमः। हाथ पर लपेटो जने कभी वो गायत्री जब जपनी है तो हाथ पर लपेटो। देखो यहाँ से बच्चों तुम्हारा नंबर नहीं आएगा तुम थोड़ा साइड हो जाओ। जाओ तुम बैठ जाओ। क्या करना है? चिरंजीवी भव, ऊर्जावान भव, बुद्धिमान भव, धनवान भव। बोलो ओम ऋग्वेदाय स्वाहा। देखो हाथ ऐसे करते हैं, ऐसे हाथ ऐसे ऐसे बैठा होना चाहिए। ये बैठा होना। ओम ऋग्वेद स्वाहा। संडे का रूटीन अधूरा पहले ध्यान से सुनना एक बार ध्यान से सुन। माता च पिता तुमेव बंधु सखा तुमेव। हाँ तुमेव विद्या द्रविणम तुमेव सर्वम मम देव देव। अगर तुम कोई चीज को अच्छे से जोड़ लो। हाँ आओ आओ ताऊ जी अपना कौन पे बोलो सुना क्या बोलना है। सर ढको माता च पिता तुमेव विद्या द्रविणम तुमेव। आशीर्वाद दे दो। बोलो चिरंजीवी भव, आयुष्मान भव, आयुष्मान यशस्वी भव, यशस्वी भव, धन्यवाद भव। होगे बच्चे के कान में, बटुक के कान में गायत्री मंत्र आवाज आ रही है तुम्हारी। नमस्ते तुम्हें तुमेव माता चरका तुमेव बंधु सखा तुमेव विद्या तुमेव सर्वं मम देव देव। आशीर्वाद देना वाला चिरंजीवी भव, बुद्धिमान भव, ऊर्जावान भव, देवो महेश्वर गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः।